दोस्तों अगर आपके फ़ोन पर कोई भी मैसेज आता है तो आपको रिंगटोन नहीं सुनाई पड़ती, आपके में रिंगटोन नहीं बजती है, तो आप इसको कैसे सही करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सेटिंग्स में चले जाना है और सेटिंग्स में इस टाइप का आपको इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर ये वाला साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपको इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ये रिंगटोन वाला एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इसको फुल कर लेना है। अगर आपके में पूरा बंद होगा इस टाइप से तो साइलेंट लगा होगा, आपको नोटिफिकेशन साउंड नहीं सुनाई पड़ेगा। अगर थोड़ा सा भी होगा तो फिर आपके में बहुत धीमे बजेगा, तो हो सकता है आप ना सुन पाए, तो आप इसको यहाँ पे फुल कर दीजिए। और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको डू नॉट डिस्टर्ब का एक ऑप्शन दिखेगा। अगर आपके में ये ऑन है तो आपको इसको बंद कर देना है, अदरवाइज आपको नोटिफिकेशन जब भी आएगा कोई भी साउंड नहीं सुनाई पड़ेगा। ओके, इसको आप बंद कर दीजिए। बट अगर ये सब बंद करने के बाद भी यहाँ पे वॉल्यूम फुल आपने कर दिया है, फिर भी आपके में जो है कोई भी साउंड नहीं सुनाई पड़ता है, रिंगटोन नहीं सुनाई पड़ता, तो आपको क्या करना है, आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशंस का ऑप्शन दिखेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे नन लिखा हुआ है, मतलब कोई टोन ही नहीं लगी है। तो अगर टोन नहीं लगी होगी तो वैसे ही कुछ नहीं सुनाई पड़ेगा, बजेगा ही नहीं कुछ, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको प्री इंस्टॉल्ड रिंगटोन्स पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशंस पर क्लिक कर लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट रिंगटोन पर क्लिक कर देना है, या फिर आप कोई और अगर टोन सेट करना चाहते हैं यहाँ पर तो आप उसको भी सेट कर सकते हैं। ओके, अदरवाइज आप यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रिंगटोन पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद जब आपके में नोटिफिकेशन आएगा तो आपको रिंगटोन सुनाई पड़ेगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।